ये जो आपने आवाज़ सुनी है तो ये कब आती है, जब क्रैंक बेरिंग जाम हो जाता है, उसके बाद ही ये आपको आवाज़ सुनने मिलती है। इसका हम क्लच खोलेंगे, या बेरिंग देख रहे हैं, उसी के साथ ये क्लच प्लेट जो है ये भी डैमेज है। तो ये दोनों चीज़ इसमें हम दोनों पार्ट हम इसके चेंज करेंगे। और रिलीज बेरिंग जो है ये हमारा ठीक है, तो दोनों ही पार्ट चेंज करने के बाद इसकी हम फिटिंग कराएंगे।